दिस इज कम्प्लीटली मिथ कि अगर कोई स्नोर कर रहा है तो वो बहुत अच्छी नींद ले रहा है, ऐसा बिल्कुल नहीं ऐसा है। बिल्कुल भी नहीं है। Okay. अच्छी नींद का स्नोरिंग से कोई रिलेशन नहीं है। Correct. थकावट के कारण भी कभी कभी स्नोरिंग आ सकती है, मसल्स रिलैक्स हो जाते हैं, लैक्स हो जाते हैं, एयरवे बंद हो जाता है, या मौसम बदल गया है, सर्दी आ गई है जिसकी वजह से नाक से हल्की स्नोरिंग आ रही जी, है। जी. तो ये सारे हमारे को लक्षण देते हैं, हमें बताते हैं कि कुछ नॉर्मल से डिविएट हो रहा है। Okay. हमारा सिस्टम स्लीप पैथोलॉजी नॉर्मल नहीं चल रही है, स्लीप Okay. फिजियोलॉजी नॉर्मल नहीं है। Okay. शॉर्ट टर्म के लिए है तो इग्नोर कर सकते हैं, बट अगर लॉन्ग टर्म चल रहा है, क्रॉनिक जी, हो रहा है, जी, बढ़ जी. रहा है या बरकरार रह रहा जी. है, तो हमें इसे नजरअंदाज नहीं करना चाहिए।